हाय दोस्तों, फिर से मैं वीडियो बना रही हूँ। एक तरह से शॉर्ट नोट है। आप ये नोटिफिकेशन पढ़ लीजिए। 2 सितंबर 2022 को कार्यालय पुलिस अधीक्षक लखनऊ ग्रामीण से लॉन्च हुआ है और उसमें साफ साफ लिखा है, सीधे सीधे शब्दों में बता दूँ तो, कि जितने भी 10 सेंटर बनाए गए थे टाइपिंग टेस्ट के लिए, उनकी जांच चल रही है। जिसमें से किसी पर्टिकुलर सेंटर पर कोई दिक्कत है, मे बी टेक्निकल कोई प्रॉब्लम होगी, क्योंकि हमारा टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन ही होने वाला है और कीबोर्ड और कंप्यूटर पे ही होने वाला है। सो उसकी जांच चल रही है कि सब कुछ ठीक है कि नहीं, उसके बारे में मांगा गया है रिपोर्ट। तो इससे साफ क्लियर होता है कि भर्ती बोर्ड बैठी हुई नहीं है, हमारा प्रक्रिया चल रहा है और अब जल्द से जल्द कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है। सो जितने लोग टाइपिंग छोड़ चुके हैं उनके लिए है कि कीप टाइपिंग, क्योंकि नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है। सो डोंट लेट इट गो। थैंक यू।